तो ये आपका Xiaomi की तरफ से Xiaomi का जो आपका स्क्रू ड्राइवर का सेट है वो ये आपका सबसे बेसिक वाला सेट है एंड ये आपका आता है विद इन 1400 रुपीज़। एंड ये मैंने ख़रीदा है बैंगवुड से इन COD। बैंगवुड का COD चालू हो गया है एंड इट इज़ क्वाइट नाइट सर्विस। मेरे को करीब लगा 14 डेज टू रीच इन माई डेस्टिनेशन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या कुछ लिखा हुआ है, जो बीट्स का साइज़ नंबर है वो सभी यहाँ पर लिखा गया है एंड मेंशन किया गया है। एंड ये आपका यहाँ पर बारकोड एंड सब कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है, तो ये आप हम लोग को समझ में बाहर है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं एंड देख लेते हैं व्हाट आर द बॉक्स कंटेन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फुल आपका मेटल की तरफ से मेटल है आपका एंड यहाँ पर कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है जो मेरे समझ के बाहर है। ओके, तो यहाँ पर एक बैंड है तो मैं इसको हटा लेता हूँ। तो लिखा हुआ है एंजॉय वॉक। ओके, तो ये आपका लॉक है यहाँ पर, ये आपको पुश टू लॉक एंड पुश टू ओपन। दिस इज नाइस। तो दिस इज फुल मेटल केस और ये है हमारा। So this one is the holder, ये भी मेटल का है एंड काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। So ये एक बीट लेता हूँ एंड देखता हूँ, अगर मैं ऐसे करूँ गिरेगा नहीं। दिस इज मैग्नेटिक, ऑल दिस मैग्नेटिक, आप देख सकते हो ये गिरेगा नहीं आपका। तो चलिए इसको मैं, ये भी आपका मेटल का टिप है तो ये आपका ऐसे लग जाएगा एंड बूम, आराम से आप स्क्रू ओपनिंग कर सकते हो, फ़ोन खोल सकते हो यहाँ पर। तो मैं जो फ़ोन में खोलने की कोशिश करता हूँ, सो फ़ोन खोलने के लिए आई थिंक द P2 विल बी बेटर। ये आपका P2 है, इससे आपका फ़ोन खुल जाएगा। तो चलिए, ये काफ़ी हैंडी है एंड काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं इतना इजीली काम हो रहा है। एंड ये आपका जो टिप है आप देख सकते हो, ये जो आपका टिप है इसमें ऑलरेडी मैग्नेट अप्लाइड है तो कोई आपका गिरने का चांसेस नहीं है एंड खोने का चांसेस नहीं है। तो चलिए इसको फिर से लगा देते हैं एंड दिस कम्स वेरी हैंडी। So that's it for this unboxing. लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स डाउन बिलो, सो चेक कर लीजिए। एंड ये आपको COD में मिल जाएगा बैंगवुड से, सो गो एंड बाय इट। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, हैव अ नाइस डे।